मैं ग्रोवर। हाँ एक बात बता बे, क्या? ये आईना क्यों ज्वाइन किया तूने? आईना सब कुछ है। नहीं सच में आप अपने आप को बताएं। ये गलियां आप देख रहे हैं, यहाँ पे हमने इतनी मैं आपको बता रहा हूँ, मतलब आप ये तो सब थी भाई हो। सीन ये था कि हम दोनों रंडीबाज किस्म के लौंडे हैं। हमें चाहिए थी लौंडिया। सुना था किसी से कि आईना में काफी टोटा होती है, तो जरा हमने नंबर दे देते हैं। मेरा नाम निशांत है, सेकंड ईयर, एंड 9482847755 कॉल कीजिएगा। ठीक है, ये मेरा मकसद था आईना का। अब जा प्रैक्टिस कर, मैं एडी हूँ, मेरे को बात करने दे। ठीक है भाई साहब, बहुत बकवास हो गई है यहाँ पे, हमने इतनी आप बस मेरी एक बात सुन लीजिए। 2 हफ्ते हमारे पास, हम कौन है? हम आईना है। आईना जो है देता है, वो आईना देता है और हम मार देंगे।